नमस्ते दोस्तों, आज हम सीखेंगे एक रेफ्रिजरेटर में ये देखिए डिफ्रोस्ट कैसे किया जाता है। ये देखिए एक डिफ्रोस्ट बटन है, यहाँ पे वो डिफ्रोस्ट क्या है वो लिखा हुआ है। आप अपना रेफ्रिजरेटर में ये देख सकते हैं। आइए आज सीखेंगे डिफ्रोस्ट कैसे करते हैं। डिफ्रोस्ट मतलब ये जो आइस जो बर्फ़ ये जम जाता है, इसको कैसे निकाले। इसको निकालने के लिए यहाँ एक बटन है, इसको पुश करना पड़ेगा। ये देखिए पुश करने के बाद यहाँ पे जो भी आइस था वो निकल जाएगा। वो ऐसे ही डिफ्रोस्ट किया जाता है।